अपना बापू स्वर्ग में राउंड क्या मारने गया, तेरे छोकरे लोग अपने एरिया में बहुत घुस रहे, तकलीफ हो जाएंगी तेरे को। भैया अगर तुम इतने नामचीन खूनी हो तो मारी का खून काहे नहीं कर पाए? कभी भी किसी का हुलिया देख के उसकी औकात का अंदाजा नहीं लगाने का, क्योंकि ऐसा आदमी बहुत खतरनाक होता है, हुलिया ही बदल डालता है। कल से अगर तू और तेरा छोकरा शहर में दिखाई दिए तो मैं बिल्कुल भी दया माया नहीं दिखाऊंगा। अपन तेरी इतनी धुलाई करेगा कि तेरी पूरी बॉडी फ्रैक्चर हो जाएगी। क्या कोई इधर ला रहे? यही था वो मारे। आज तो तू गया बेटा। लेकिन तेरे को एक बात बोलूं, तू जब गुंडागर्दी करता था ना तो अपन का कलेजा हिलने लगता था। तू फिर से राउडी बन के दिखा ना अपन को। अब इसकी बारी। ये बच्चा है बोल के छोड़ेगा नहीं मैं, घुसा डालेगा सीधा। मुझे बच्चा